पुरानी खांसी और सूखी खांसी, खांस खांस के लोगों के गला छिल जाता है, मतलब खून तक आ जाते हैं, उसका रामबाण इलाज लेके आया हूँ दोस्तों। कि सबसे पहले हम लेंगे 1 गिलास दूध, जी हाँ 1 गिलास दूध लेंगे इसके अंदर, और इसको उबाल लेंगे अच्छी तरह से। तो उसको उबाल आने के बाद ही, बहुत ही रामबाण इलाज है, ध्यान रखिएगा आप। उबाल आ चुका है इसके अंदर, इसमें हम डालेंगे खजूर, जी हाँ खजूर डालेंगे। 5 खजूर मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ, गुठली वाले हो तो गुठली वाले डाल दीजिए, बगैर गुठली वाले हो तो बगैर गुठली वाले डाल दीजिए। अगर गुठली वाले डाल रहे हैं तो गुठली उसकी लास्ट में निकाल देना। तो बस इसको मिक्स कर देते हैं, और मिक्स करने के बाद इसमें लाते हैं उबाल, और इसको पकाएंगे कब तक, 1 गिलास का जब तक ये आधा गिलास नहीं हो जाए तब तक हमें पकाना है, ये ध्यान रखिएगा। रामबाण इलाज लेके आऊँ सूखी खांसी का। तो बस ये हमारा आधा गिलास हो चुका है, खजूर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अगर गुठली वाले हो तो उसकी गुठली निकाल दीजिए। रात को सोने से पहले गरम गरम पीना है हमें, और इसके खजूर को भी हमें खाना है, इसको फेंकना नहीं है खजूर को भी हमें खाना है। तो रामबाण इलाज था ये, आप आजमा के देखिए, आपको 100% फायदा होगा।